नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल रजक क्लासेस पर। दोस्तों, आप सभी आरआरबी जो एनटीपीसी के स्टूडेंट हैं और जिन्होंने आरआरबी सिकंदराबाद से फॉर्म अप्लाई किया है, उन सभी स्टूडेंट के लिए एक बहुत बड़ी अपडेट है दोस्तों। आरआरबी एनटीपीसी लेवल 6 का जो सिकंदराबाद जोन का जो पैनल है वो जारी कर दिया गया है, ठीक है। जो कि स्टेशन मास्टर और कमर्शियल अप्रेंटिस के जो छात्र थे जिन्होंने आरआरबी सिकंदराबाद से फॉर्म अप्लाई किया था, जिनका डीबी मेडिकल कंप्लीट हो चुका है, फाइनली उनका जो है प्रोविजनल पैनल जो है वो आरआरबी सिकंदराबाद की ऑफिशियल और वेबसाइट पर जो है वो आ चुका है। इसके पहले आरआरबी जो है बेंगलोर की ऑफिशियल वेबसाइट पर भी जो है वो लेवल 6 का प्रोविजनल पैनल जो है वो अपडेट कर दिया गया है, ठीक है। तो जिनका नाम इन पैनल में आ चुका है उन सभी कैंडिडेट को एक बार फिर से हार्दिक बधाई, ठीक है। ये आपकी मेहनत का फल है। आपने अच्छे से मेहनत किया है, आपने लेवल 6 में अपना CBT 1 CBT 2 अच्छे से कंप्लीट किया, उसके बाद डीबी मेडिकल, और फाइनली आपको ज्वाइनिंग भी आपको जल्द ही मिल जाएगी, ठीक है। इससे पहले आपको पता है कि आरआरबी चेन्नई की जो ज्वाइनिंग की प्रोसेस है वो स्टार्ट हो चुकी है। बहुत सारे कैंडिडेट को ईमेल के माध्यम से और पोस्ट के माध्यम से उनका ज्वाइनिंग लेटर जो है डिस्पैच किया जा रहा है, ठीक है। तो धीरे धीरे जैसे पैनल आ जाता है वैसे ही आपका जो ज्वाइनिंग लेटर है वो जिस माध्यम से हो, चाहे वो आरआरबी आपकी ईमेल पे सेंड करे या आप बाई पोस्ट सेंड करें, आपको जल्दी से जल्दी मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ बात कर लेते हैं आरआरबी सिकंदराबाद की जो प्रोविजनल पैनल है। यहाँ पर मैं ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुका हूँ। तो दोस्तों, जैसे ही आप आरआरबी सिकंदराबाद की ऑफिशियल वेबसाइट पर आएंगे, आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है। तो यहाँ पर आपको एक नोटिस देखने को मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर मैं थोड़ा इसको, यहाँ पर आप देख सकते हैं, क्लिक हेयर, क्लिक फॉर अपडेट एंड फाइनल रिजल्ट पार्ट 1 फॉर लेवल 6 कमर्शियल अप्रेंटिस एंड स्टेशन मास्टर, ठीक है। तो सिंपली आपको इसी पर क्लिक कर देना है, ठीक है। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे एक जो है नया पेज ओपन हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये 7 तारीख के डेट में, यानी कि कल शाम को ही अपडेट हो चुका है। मैं वीडियो बनाने में लेट हो चुका था क्योंकि शाम हो गई थी, तो अपडेट करने का कोई फ़ायदा नहीं था, ठीक है। क्योंकि मैं सोचा था कि सुबह अपडेट कर दूंगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर जो फाइनल PDF है, जो लिस्ट है कैंडिडेट की, वो यहाँ पर अपडेट हो चुकी है। तो सिंपली आपको इसी पर क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे जो लिस्ट है वो आपको यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। चलिए मैं इस लिस्ट को डाउनलोड कर लेता हूँ। और आरआरबी सिकंदराबाद में भी जो स्टेशन मास्टर की काफ़ी अच्छी पोस्ट थी और यहाँ पर कमर्शियल अप्रेंटिस की भी पोस्ट थी। तो यहाँ पर मैं PDF को ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं, एक मिनट जी, रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड सिकंदराबाद फाइनल रिजल्ट पार्ट 1 ऑफ CN नंबर 01/2019 NTPC लेवल 6 कमर्शियल अप्रेंटिस एंड स्टेशन मास्टर, ठीक है। ये 7 तारीख की डेट में अपडेट हुआ है। यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हैं, बेस्ड ऑन देयर परफॉर्मेंस इन CBT 1 एंड 2 एंड CBET ओनली फॉर SM, जो CBET हुआ था साइको SM के लिए हुआ था, फॉलोड बाय डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन एंड मेडिकल एग्जामिनेशन, द कैंडिडेट विद द फॉलोइंग रोल नंबर्स अरेंज्ड इन अ हॉरिजॉन्टल असेंडिंग ऑर्डर, नॉट इन ऑर्डर ऑफ मेरिट। ये जो सारे कैंडिडेट के जो रोल नंबर हैं वो जो है असेंडिंग ऑर्डर में किए गए हैं। हैज़ बीन प्रोविजनली इम्पैनल्ड फॉर अपॉइंटमेंट टू द फॉलोइंग कैटेगरीज। ये सभी कैंडिडेट जो है वो आपके ज्वाइनिंग लेटर के लिए जो है फाइनली सेलेक्ट हो चुके हैं, ठीक है। यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर कमर्शियल अप्रेंटिस के केवल एक कैंडिडेट को जो है सेलेक्ट किया गया है। बाकी अगर हम स्टेशन मास्टर की बात करें, जो कि कैटेगरी नंबर 2 है, स्टेशन मास्टर, तो यहाँ पर टोटल, यहाँ स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे तो यहाँ पर टोटल जो है वो यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर टोटल 498 कैंडिडेट को जो है सेलेक्ट किया गया है। यानी कि कमर्शियल अप्रेंटिस के केवल एक स्टूडेंट को सेलेक्ट किया गया है। वहीं पर जो है स्टेशन मास्टर, तो दोस्तों यहाँ पर 498 कैंडिडेट को जो है SM पोस्ट के लिए सिलेक्ट किया गया, ठीक है। और फाइनली जो है अगर हम बात करें, सभी आरआरबीज़ का जो लेवल 6 का जो डीबी मेडिकल है फाइनली कंप्लीट हो चुका है। साथ ही जो ब्लॉक डेट दिए गए थे लगभग वो भी कंप्लीट हो चुके हैं। तो 1 से 2 दिन या मैक्सिमम आप 1 वीक के अंदर सभी जोन का जो प्रोविजनल पैनल है वो आरआरबी की वेबसाइट पर जो है अपडेट कर दिया जाएगा, ठीक है। और धीरे धीरे जैसे ही आपका लेवल 6 का जो ज्वाइनिंग कंप्लीट होता है, वैसे ही आपका लेवल 5 का जो रिज़ल्ट है वो पब्लिश कर दिया जाएगा। अब बात करते हैं दोस्तों कि आपका जो आरआरबी एनटीपीसी टाइपिंग इस रिज़ल्ट का स्टेटस है वो कब तक आ जाएगा। अभी तक कुल 8 जोन का जो है
वो टाइपिंग स्टेटस का जो रिज़ल्ट का स्टेटस है वो अपडेट कर दिया गया है। लेकिन अभी जो है अभी भी बहुत सारे जोन बचे हैं जहाँ पर जो है टाइपिंग स्टेटस जो है अपडेट नहीं किया गया है। तो ये भी आप मान सकते हैं कि जो 1 से 2 दिन में आपकी सभी जो है आरआरबी की टाइपिंग टेस्ट का जो स्टेटस है वो भी अपडेट कर दिया जाएगा। तो आप जो है वो वेबसाइट को चेक करते रहें, ठीक है। और साथ ही आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। जैसे ही कोई अपडेट आती है आपकी आरआरबी एनटीपीसी के रिगार्डिंग या ग्रुप डी के रिगार्डिंग, मैं आपको वीडियो के माध्यम से अपडेट कर दूंगा। तो मेक श्योर आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, ठीक है। और साथ ही बेल बटन को भी प्रेस कर लें ताकि जितने भी वीडियोस मैं अपलोड करूं उसका सारा नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे, ठीक है। तो चलिए, ये एक छोटा सा अपडेट था जो कि बहुत बड़ी खुशखबरी है आरआरबी सिकंदराबाद के स्टूडेंट के लिए, जिनका फाइनली इस पैनल में नाम आ गया। उनको फिर से एक बार बधाई। और जो भी कैंडिडेट अभी लेवल 5, लेवल 4, 3, 2 के रिज़ल्ट का वेट कर रहे हैं, जैसे ही जो लेवल 6 का जो फाइनली कंप्लीट हो ही चुका है, और इसके बाद आपका जल्द ही लेवल 5 का रिज़ल्ट आएगा। और लेवल 5 में कैंडिडेट भी ज़्यादा हैं, तो इसका डीबी मेडिकल थोड़ा लंबा चल सकता है, क्योंकि आप लेवल 6 में उतने ज़्यादा कैंडिडेट नहीं थे। फिर भी इसमें जो है आप देख सकते हैं कि डीबी मेडिकल कंप्लीट कराने में 2 से ढाई महीने लग गए, ठीक है। तो लेवल 5 में तो कैंडिडेट बहुत ज़्यादा हैं, क्योंकि इसमें टाइपिंग पोस्ट भी है और नॉन टाइपिंग पोस्ट भी है। तो उसको कंप्लीट कराने में मैक्सिमम 3 महीने तक तो ज़रूर लगेंगे, ठीक है। और बाकी हम बात करें कि लेवल 3, 4 और 2 का, तो जैसे ही फेज़ वाइज में लेवल 5 का डीबी मेडिकल कंप्लीट होगा, वैसे ही आपके जो नीचे वाले लेवल के रिज़ल्ट हैं उसको अपडेट कर दिया जाएगा, ठीक है। तो चलिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।